हेलो हेलो, वेलकम गाइस टू माय अकाउंटेंसी क्लास द चैनल द मास्टर्स वर्ल्ड। माय डियर स्टूडेंट्स, द टॉपिक ऑफ टुडेज क्लास इज डिस्सॉल्यूशन ऑफ द पार्टनरशिप फॉर्म। इन द प्रीवियस टू क्लासेस टू वीडियोस आई हैव गिवन यू द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस चैप्टर। आई मेक अ प्रॉमिस यू, इफ यू रीड द कॉन्सेप्ट, इफ यू वॉच द वीडियो एंड यू लर्न द कॉन्सेप्ट, in every question you can solve in easy way. But why we are solving the question? To have the practice, as I spoke in the last video. According the concept, I will also repeat the concept in this class while doing the solution of these two questions. Today we have taken the two questions, question number one and question number two. In this question, question number two, here we are having the 1, 2, 3, 4, 5 cases to solve. What about the concept? In the last class, I taught that we prepare the realization account. And we also talked about that in the debit side of the realization account, the expenses and losses are also written. And I also talked about the net effect of the realization account is quite similar like the revaluation account which you have learned in the last chapters. How the net effect is related to this, I'll tell you in the next videos, or maybe possible in this video today, in the last. So you are advised to watch this video till last moment and listen every word carefully. Now students, first adjustment is here for you. Land and building having the book value of rupees 1,60,000 means in the books or in the balance sheet, the value of the land and building is given rupees 1,60,000. And at the time of realization, you have given this work of realization to any other person, that is broker. Broker sold this building for rupees 3 lakh, and the commission to the broker has been decided by you at the rate 2%. You have to pass the journal entry of transferring the building into realization account and at the time of realization of the building. First we transfer this building to the realization account. Building is the asset. When the assets accounts are closed, these are credited. So credit the land and building account. Then which account shall be debited? Realization account. I give the solution here. Realization account debit to land and building account. Rupees 1,60,000. The journal entry is realization account debit to land and building account. The narration can be written here that the land and building account balance is transferred to the realization account or the account is closed with rupees 1,60,000. Here I am giving the journal entries as well as the accounting treatment. You can see on the basis of the journal entry, realization account debit to land and building. I repeat again, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट आपकी असेट थी, असेट्स अकाउंट घटते हैं या उनको क्लोज करते हैं तो क्रेडिट कर दिया जाता है। इसके बाद आप अब प्रैक्टिकल सोचे बच्चों, 3 लाख रुपए की मशीनरी सेल करी, ब्रोकर से डिसाइड हुआ कि ठीक है 2% का तेरा कमीशन हो जाएगा। फाइनली 2 जर्नल एंट्री ना बनाकर आप 1 जर्नल एंट्री बना सकते हैं दोनों ट्रांजेक्शन की। कैसे? मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, आंसर देना कि जब आपकी 3 लाख की मशीनरी आपका ब्रोकर सेल करेगा तो आपके हाथ में कितना कैश देगा? आंसर, 3 लाख का 2% कमीशन 6,000 चार्ज कर लेगा और काटने के बाद बैलेंस आपको दे देगा। मीन्स 3 लाख से 6,000 का कमीशन माइनस करने के बाद आपके पास 2,94,000 रुपीज आ जाएंगे। जब कैश बढ़ता है तो आप कैश को डेबिट करते हैं, और लास्ट वीडियो में हमने समझाया था कैश अकाउंट डेबिट करेंगे,
क्रेडिट किसको करेंगे? रियलाइजेशन अकाउंट को। कि असेट्स जब आप यहां लिख देते हैं अकाउंट्स क्लोज करने के बाद, उनको यहां रियलाइज किया जाता है या तो कैश के नाम से, यदि कोई पार्टनर ले गया तो पार्टनर के नाम से, उसकी कैपिटल के नाम से। तो अब आप यहां कर रहे हैं बाय कैश अकाउंट ₹2,94,000। इस तरीके से आप देख सकते हैं दोनों साइड का डिफरेंस गेन निकल कर आया। ये आपका गेन निकल कर आया है, यहां देखिए 40 + 1,34,000। और ये 1,34,000 का गेन पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है और पार्टनर्स की कैपिटल बढ़ जाती है। बढ़ना मीन्स क्रेडिट हो जाती है, एंट्री बनती है रिलेशन डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो आप दूसरी एंट्री इसके बेस पर यदि बनाना चाहते हैं तो कैश अकाउंट डेबिट हुआ है, असेट बढ़ गई, तो डेबिट 2,94,000 से कमीशन काटने के बाद टू रियलाइजेशन अकाउंट 2,94,000। ये जर्नल एंट्री, और इस जर्नल एंट्री के बेस पर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट, और जो गेन है उसको ट्रांसफर करने की जर्नल एंट्री आप बना सकते हैं। तो ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर 1 का आपका सॉल्यूशन। इसके बाद जब आप बात करेंगे, हम क्वेश्चन नंबर 2 के अलग अलग केसेस की बात करते हैं। रिलेशन पर ध्यान देना, जब आप रिलेशन अकाउंट की बात कर रहे हैं तो पहला देखें बेटा एक्सपेंसेस ऑफ रियलाइजेशन। यहां जब जरूरत पड़ेगी मैं कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल करूंगा, फिलहाल यहां जरूरत नहीं है इसलिए मैं वर्ड्स नहीं बोल रहा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। सीधा सीधा एडजस्टमेंट दी हुई है, सीधा सीधा ट्रीटमेंट करते हैं। रिलेशन फर्म का खर्चा है, जब आपने एक्सपेंस पे किया तो रिलेशन के डेबिट में आएगा। और आपकी इस क्वेश्चन नंबर 2 के फर्स्ट केस में एंट्री बनती है रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। ये आपके जो एक्सपेंसेस होते हैं रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड आते हैं, इसलिए आपको रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट करना है। कोई बच्चा यदि करता है जी एक्सपेंसेस ऑन रियलाइजेशन डेबिट, रॉन्ग। एक्सपेंसेस अकाउंट, लॉसेस अकाउंट, इनकम अकाउंट, गेन अकाउंट कोई खुलना नहीं है, क्लोज होने हैं। इसलिए मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि आपकी जो सारी जर्नल एंट्रीज इसी से रिलेटेड या कुछ भी अकाउंटिंग स्टेटमेंट केवल इन अकाउंट्स के बेस पर होगा, रिलेशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, कैश अकाउंट, और फोर्थ आ सकता है पार्टनर्स का लोन अकाउंट। इसके अलावा कोई अकाउंटिंग स्टेटमेंट नहीं है किसी में भी जर्नल एंट्री में, इन अकाउंट्स के अलावा कुछ जिक्र नहीं होगा। इसमें आपको एक्सपेंस अकाउंट डेबिट नहीं करना। क्या डेबिट करना है? रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू कैश, क्योंकि सारे एक्सपेंसेस लॉसेस रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड शो होने हैं। क्लियर? नेक्स्ट, एक्सपेंसेस ऑफ रियलाइजेशन 600, ठीक है, फर्म का खर्चा है 600, दिखा देते बेटा। केस 2, केस बी, क्वेश्चन नंबर 2, एक्सपेंस कितना हो गया? तो ठीक है, ये रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट अमाउंट 600 पेड बाय अ पार्टनर। कंफ्यूज हो गए, पार्टनर ने पे कर दिया तो फर्म का खर्चा नहीं हुआ? ठीक, बिल्कुल ठीक। माना हम पार्टनर्स हैं, आप उनमें से एक पार्टनर हो हमारे, आपसे कह दिए कि अपने पॉकेट से पे कर दो 600। तो क्वेश्चन क्या आता है? सर पार्टनर हैं, रिश्तेदार नहीं, अपनी जेब से पे कर देंगे। कि अपनी जेब से पे तो कर रहे हैं लेकिन लेंगे जरूर, खर्चा आपका नहीं मानोगे, आप खर्चा फर्म का मानोगे। अब जब फर्म का खर्चा है तो रिलेशन अकाउंट डेबिट, पार्टनर है ना, क्या कहेगा जी फर्म का खर्चा दिखाओ, हमारा क्यों, हम क्यों दे? ठीक है, अपनी जेब से दे देंगे लेकिन लेंगे किससे? फर्म से लेंगे। तो फर्म का खर्चा, फर्म आपकी कैपिटल बढ़ा देगी क्योंकि आपने अपनी पॉकेट से दिया है। एक्सपेंसेस 600 बट पेड बाय अ पार्टनर, तो पार्टनर ने पे किया, बीयर नहीं,
बियर कौन करेगा? फर्म, तो फर्म के लिए खर्चा है, जो बियर कर रहा है उसके लिए खर्चा। तो एंट्री क्या बनाएंगे आप? रियलाइजेशन अकाउंट जो डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट 600। नरेशन, इन द नरेशन यू कैन राइट द एडजस्टमेंट इन वेरी शॉर्ट। सी केस, मोहन अ पार्टनर वाज अलाउड अ कमीशन। बेटा शॉर्ट में लिखी है एडजस्टमेंट आपके लिए, आपको बताएं पूरी एडजस्टमेंट क्या है। मोहन अ पार्टनर वाज आस्क्ड टू कैरी ऑन द फंक्शंस एक्टिविटीज ऑफ डिसोल्यूशन और रियलाइजेशन फॉर विच ही वाज अलाउड अ कमीशन ऑफ रुपीज 2000। मोहन एक पार्टनर है जिसको डिसोल्यूशन से या रियलाइजेशन से सारी एक्टिविटीज करनी है, रियलाइजेशन का सारा काम वही करेगा, और वो नौकर थोड़े ना है, सारे पार्टनर्स बाकी क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन आपने फिर भी एक पार्टनर मोहन को कह दिया सारा डिसोल्यूशन का काम तुझे करना है, और इसके लिए फर्म तुझे, फर्म देगी बेटा, फर्म तुझे 2000 का पे कर देगी। जैसे इसमें किसी बाहर वाले को भी तो पे किया है, तो बाहर वाले को ना पड़ के आप पार्टनर से बात कर लो कि ठीक है तू काम कर दे। तो इसमें फर्म का खर्चा है कि ठीक है फर्म पे कर देगी, टेंशन ना ले। फर्म का एक्सपेंसेस है रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट अमाउंट 2000, और उसकी मेहनत के लिए उसको कमीशन मिलना है, अभी मिला नहीं है, मिलना है, उसकी कैपिटल बढ़ा देते हैं फिलहाल टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बिंग द कमीशन अलाउड टू पार्टनर फॉर द रियलाइजेशन एक्टिविटीज। आप देखें यहां पर केवल 3 अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, रियलाइजेशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, कैश अकाउंट, और इन्हीं से ही आपस में एडजस्ट करके आपकी जर्नल एंट्रीज बननी है और अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होना है। नेक्स्ट, अनुज अ पार्टनर वाज पेड, मेक इट पॉइंट हियर, वाज पेड और वाज टू बी पेड में डिफरेंस होता है। वाज टू बी पेड मींस उसे पे करना है, अच्छा पे करना है, तो एंट्री क्या बनाओगे आप? रिलाइजेशन डेबिट टू पार्टनर कैपिटल, फर्म खर्चा दिखाएगी 25,000 का और उसकी कैपिटल को बढ़ा देगी, कब? वाज टू बी पेड, पे करना है, लेकिन यहां क्या लिखा है? अब पार्टनर वाज पेड, पार्टनर को पे कर दिया, तो एंट्री क्या बनाएगी फर्म? रिलाइजेशन का खर्चा, रिलाइजेशन डेबिट टू कैश, कैश चला गया आगे, एंड ही वाज टू मीट, यहां देखिए ही वाज टू मीट, मीट मींस यहां पर फेस करने से, उसे मिलने से कि सारे खर्चे वो देगा, ही वाज टू मीट ऑल द एक्सपेंसेस। फर्म ने कहा तो ये 25,000 दे दिए हैं, रख ले, फर्म अपना खर्चा दिखा रही है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट टू कैश, और तुझे सारा खर्चा देखना है, और फिर भी फर्म ने पे करा अपनी पॉकेट से। यहां सॉल्यूशन क्या है? चलिए यहीं लिख देते हैं, डी, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट 25,000। देखिए मैं आपको बताऊं, स्टूडेंट जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं ध्यान से सुनना, मैं क्वेश्चन की लैंग्वेज पे बहुत जाता हूं और लैंग्वेज पर ही जाना चाहिए क्वेश्चन की, यदि आपको अच्छे से सीखना है तो। यहां पर साफ क्लियर लिखा है वाज पेड, उसको पे कर दिया गया, तो फर्म अपना एक्सपेंस दिखाएगी रिलेशन अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, रिलेशन फर्म का खर्चा, डेबिट फर्म का कैश चला गया। यदि यहां होता वाज टू बी पेड तो मतलब होता उसे पे किया जाना है, पे किया जाना था, वाज टू बी पेड पास की बात करते, पे किया जाना था, तो फर्म अपना खर्चा तो तब भी दिखाती चाहे पे हो या ना, पे यदि नहीं होता तो उसकी कैपिटल को बढ़ाया जाता, आता है यहां टू कैपिटल अकाउंट, ध्यान देना बच्चों मेरी बात को, टू बी पेड होता तो मैं इसकी कैपिटल बढ़ा देता, लेकिन इस लैंग्वेज के हिसाब से फास्ट पेड मतलब पे कर दिया, कैश कराया। अब आगे, जब आपने पार्टनर को पे कर दिया रियलाइजेशन के लिए और उसे कह दिया कि सारे खर्चे तुझे देखने, अब
25,000 हम तुझे दे रहा, खर्चा 10,000 का और 12,000 का 15,000 का या कोई डिसोल्यूशन के टाइम पर रिलेशन में कोई खर्चा ना ही हो, तू जान तेरा जाने काम, फिर भी खर्चा हुआ और वो कहां से ले गया? फर्म से। फर्म ने पे करा, अब फर्म क्यों पे करेगी बताओ? देखना तो उसे, चलो लैंग्वेज को देखो, फर्म ने पे करा, फर्म का कैश कम हो गया, टू कैश अकाउंट, कैश कम हो गया, कैश को कर दिया क्रेडिट। ये पे किसको करना था? उसको, पार्टनर को, अनुज को, लेकिन उसने पे नहीं किया, तो उसकी अब कैपिटल कम कर दो। क्यों? ठीक है भैया, तेरी कैपिटल कम कर रहे हैं क्योंकि तुझे तो तेरा हिस्सा पहले ही मिल चुका था, तो एंट्री बनाओगे अनुज अपोस्ट्रोफीस कैपिटल अकाउंट डेबिट, कि उसको ये अपनी पॉकेट से पे करना था लेकिन फर्म से निकाल कर ले गया, इसलिए इसे उसकी ड्राइंग्स कंसीडर कर लिया गया और ड्राइंग्स कंसीडर करने के बाद उसकी कैपिटल को कम कर दिया गया। नेक्स्ट आपका मोटर कार बुक वैल्यू ₹50,000 टेकन बाय अ क्रेडिटर ऑफ द बुक वैल्यू 40,000। बार बार बता रहा हूं आपको कि बेटा रियलाइजेशन में डेबिट साइड लॉस और क्रेडिट साइड गेन्स आते हैं, ठीक है, और उसका नेट इफेक्ट लगभग रिवैल्यूएशन के तरीके से होता है। अब मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूं कैसे और क्यों, और एक रीजन और फिर बाद में बताएंगे, प्यारे सा बढ़िया सा स्टेटमेंट आपको देंगे जो आपको इस चैप्टर में बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा और एक सेकंड के लिए आप जो अपने वीडियो है उसको पॉज करके आंसर देना। पहला क्वेश्चन कि मोटर कार कितने रुपए की है, क्रेडिटर्स कितने रुपए के हैं, और जब उन्होंने क्रेडिटर्स ने आपकी मोटर कार ले ली फुल सेटलमेंट में तो फायदा हुआ या नुकसान और कितना रुपए का? आंसर, मोटर कार 50 की थी, क्रेडिटर्स केवल 40,000 के और फुल सेटलमेंट में ले रहे, 40,000 के क्रेडिटर्स 50 की कार ले गए, लॉस हो गया 10,000 का। सेकंड क्वेश्चन, यदि आप रिवैल्यूएशन अकाउंट बना रहे होते तो रिवैल्यूएशन में लॉस दिखाते डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? आंसर, डेबिट साइड आप लॉस दिखाते हैं रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड। अब ध्यान देना इस आंसर पर अपने, रिवैल्यूएशन के डेबिट में आप लॉस दिखाते हैं और हम क्या बना रहे हैं? रियलाइजेशन अकाउंट, रियलाइजेशन अकाउंट। जब आप रियलाइजेशन अकाउंट बना रहे हैं आपको मालूम है असेट्स अकाउंट को क्लोज करने के लिए एंट्री बनाई जाती है रियलाइजेशन डेबिट टू असेट, यानी मोटर का 50,000, और लायबिलिटीज अकाउंट को क्लोज करने के लिए एंट्री बनाई जाती है लायबिलिटी डेबिट टू रियलाइजेशन, यानी बाय क्रेडिटर्स। आपको इन सबकी जर्नल एंट्रीज बना दी थी, आपने ए बी सी डी सबकी जर्नल एंट्रीज बना दी, पूछा है ई एडजस्टमेंट की जर्नल एंट्री क्या होनी है। अब आप ई एडजस्टमेंट की जर्नल एंट्री बनाए, क्वेश्चन मेरा है आपसे, हम जो लगातार पूछ रहे पढ़ रहे हैं कल से, पहला आपके पास 4 अकाउंट्स क्लोज होते ओपन रहते हैं, केवल रियलाइजेशन अकाउंट, नेक्स्ट कैपिटल अकाउंट, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट दैट इज अ पार्टनर कैपिटल अकाउंट, नेक्स्ट कैश और बैंक अकाउंट। अभी इस बात को भी ध्यान रखना कि आपने रिवैल्यूएशन में लॉस बताया था 10,000 का, कि आप यदि रिवैल्यूएशन अकाउंट बना रहे होते तो यहां पर 10,000 का लॉस रिवैल्यूएशन के डेबिट में दिखाते, और आप इस बात को भी ध्यान रखना इस चैप्टर के अंदर इन अकाउंट्स का ही ट्रीट के बेस पर ही ट्रीटमेंट किया जाता है, चाहे वो जर्नल एंट्री हो या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कुछ भी हो। इस एडजस्टमेंट को पढ़कर जिसे क्रेडिटर्स ने
कार को, मोटर कार को फुल सेटलमेंट में ले लिया, क्या किसी पार्टनर की कैपिटल पर फर्क पड़ता है? क्या किसी पार्टनर की कैपिटल पर अमाउंट पर पड़ता है? नहीं, यानी नो इफेक्ट ऑन कैपिटल अकाउंट, नो इफेक्ट ऑन कैपिटल अकाउंट, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या कैश आया? नहीं, नो इफेक्ट ऑन कैश। क्या रियलाइजेशन का फर्क पड़ा? यस, लॉस कितने रुपए का? रुपीज 10,000। तो आप ध्यान से सुनो, आप इनके बेस पर जनरल एंट्री बनाते, जनरल एंट्री पर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते, ना तो इस पर फर्क पड़ा ना इस पर फर्क पड़ा। क्या इस अकेले से जनरल एंट्री बना दोगे? नहीं। तो अब एक कॉन्सेप्ट पर ध्यान दें कि जब कोई असेट, मेक इट पॉइंट, जब कोई असेट और लायबिलिटी आपस में एडजस्ट होती हैं, तो उनका कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं करना है। कोई भी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं करना है, आप उसको ऐसे ही छोड़ दें तो ही आपस में एडजस्ट हो जाती हैं। आपने रिवैल्यूएशन में लॉस बताया था ना 10,000 का डेबिट साइड, आप देखो यहां रियलाइजेशन में भी 10,000 का लॉस नजर आ रहा है, ऐसे ही छोड़ दो, छोड़ दो। कोई असेट और लायबिलिटी आपस में एडजस्ट होती हैं तो कोई ट्रीटमेंट नहीं करना है, आप ऐसे ही छोड़ते हैं, तो आपको 10,000 रुपीज का नेट इफेक्ट एज लॉस नजर आता है। कैसे? लायबिलिटी का डेबिट बैलेंस है 50 और क्रेडिट बैलेंस है 40, और ये जो आपका बैलेंस बचा है ये आपका लॉस कहलाया बाय लॉस ट्रांसफर टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ये आपकी बैलेंसिंग फिगर है 10,000 की। तो आप कह सकते हैं नो जनरल एंट्री No journal entry is passed, is to be passed. कोई journal entry pass नहीं होनी है, क्योंकि आपके journal entry pass होनी है या accounting treatment होना है तो केवल इन्हीं के accounts के केस पर होना है। इस adjustment का ना तो कोई capital पर फर्क पड़ा, ना ही किसी partner की capital बढ़ी ना घटी, ना ही cash increase decrease हुआ है, केवल relation account पर फर्क पड़ा है। और एक account से journal entry नहीं बन सकती, इसको आप ऐसे ही छोड़ देंगे। ऐसे ही छोड़ देने पर आपने देखा कि लॉस तो 10,000 का है, और ऐसे ही छोड़ देते हैं तब भी 10,000 का लॉस नजर आता है। ये बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, याद रखिएगा, यदि क्वेश्चन में कोई असेट और लायबिलिटीज आपस में एडजस्ट होती हैं तो उसका कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं करना है। आई होप दैट यू हैव गॉट ऑल दीज कॉन्सेप्ट। इफ स्टिल इज देयर एनी प्रॉब्लम डाउट प्लीज वॉच माई प्रीवियस वीडियोज रिलेटेड टू दिस कॉन्सेप्ट, or if you have asked me comment, give a WhatsApp message, ask the doubts, on the basis of doubts I will make the next video so that all the doubts or queries can be sorted out by me. Thank you, have a nice day.